पिछले कुछ दिनों में सड़कों पर ये आवाजें सुनाई पड़ती नजर आई हैं। ये सब भारत देश के नागरिक हैं और आज एक संवैधानिक अधिकार मांगने के लिए सड़कों पर शांति पूर्वक उतरकर अपनी मांगों के लिए धूप में, बरसात में, कड़कड़ाती सर्दी में संकल्प यात्राएं निकाल रहे हैं। दरअसल 86 वर्षीय लोक हितैषी संत श्री आशाराम जी बापू को झूठे आरोपों के तहत जोधपुर सेंट्रल जेल में पिछले 11 साल 5 महीनों से बंद कर रखा है। इस दौरान बापूजी का स्वास्थ्य बड़ी तेजी से गिरता गया और बापूजी कई बीमारियों से ग्रसित होते चले गए और न्यायिक व प्रशासनिक बेरुखी चलती रही। तब बापूजी के करोड़ों शिष्यों को चिंता होने लगी और उन सब ने ठान लिया कि अब जो भी करना पड़ा हम करेंगे और बापूजी के लिए न्याय हम लेकर रहेंगे। 2 मार्च चंडीगढ़ में एक विशाल संकल्प यात्रा में लगभग 20,000 भक्त सड़कों पर उतर आए। दूर दूर तक फैले इन साधकों ने जोर जोर से पुकारा। सभी के हाथों में बापूजी का शिव चित्र, सिर पर टोपियां, जुबान पर नारे, न्याय दो, बापूजी को न्याय दो। तीन मार्च को हिमाचल प्रदेश के शिमला में बारिश हो रही थी, लेकिन बापूजी के भक्त छतरी लेकर सड़कों पर संकल्प यात्रा निकाल रहे थे और चिल्ला चिल्ला कर पुकार रहे थे, साधु संतों का अपमान नहीं सहेगा हिंदुस्तान। 4 मार्च को गुजरात के अहमदाबाद में भी महिला उत्थान मंडल की बहनों ने एक विशाल रैली संकल्प यात्रा का आयोजन किया, जिसमें हजारों महिलाओं ने भाग लिया और अपनी मांगे रखी। बापूजी को एक दिन की भी बेल नहीं दी जा रही है। ये अन्याय है, बहुत बड़ा अन्याय हो रहा है। आज ये सारी रैली जो निकल रही है, हजारों लाखों महिलाएं जो रोड पे उतर रही है, ये पागल नहीं है। छह मार्च को भुवनेश्वर में व रांची में भी बड़ी बड़ी रैलियां निकाली गई थी। यहाँ भी साधकों की भीड़ देखते बनती थी। साधकों ने चिल्ला चिल्ला कर बापूजी के लिए न्याय की मांग की। 10 मार्च को मध्य प्रदेश के भोपाल में भी एक विशाल संकल्प यात्रा का आयोजन किया गया था, जिसमें लगभग 50,000 बापूजी के शिष्यों ने भाग लिया था। यहाँ दूर दूर तक सड़कों पर बापूजी के शिष्य ही नजर आते रहे। सभी शिष्य बापूजी के श्री चित्र लिए फैले हुए नजर आए। यह जन सैलाब भी केवल एक ही मांग कर रहा था, रिहा करो। 10 मार्च को उत्तर प्रदेश के लखनऊ में भी एक विशाल संकल्प यात्रा का आयोजन साध्वी रेखा बहन के नेतृत्व में किया गया, जिसमें लगभग 8,000 भक्तों ने भाग लिया था और न्याय की गुहार लगाई थी और उसके बाद एसएसपी को ज्ञापन सौंपा गया था। 10 मार्च को छत्तीसगढ़ के रायपुर में भी बापूजी के भक्तों ने न्याय की गुहार लगाई और भक्तों ने जोर जोर से पुकारा, बापूजी को न्याय दो। ग्यारह मार्च को जयपुर में बापूजी के भक्तों द्वारा एक विशाल संकल्प यात्रा निकाली गई और अपनी मांगों को दोहराया गया। एक लड़की हिंदू संत पर आरोप लगाती है, उसको मीडिया दिखाती है, तो ये कौन है? ये भारत की हिंदू बेटियां हैं, पर मीडिया ये चीज क्यों नहीं दिखा रही है? 17 मार्च को जम्मू में विशाल यात्रा निकाली गई। यहाँ भी साधकों की भीड़ कम नहीं थी।
हम लोग इसी तरह सड़कों पे निकलेंगे और हम बापूजी के लिए, जब तक हमारे शरीर में प्राण हैं, हम बापूजी के लिए न्याय की मांग करेंगे। संकल्प यात्राओं का यह सिलसिला अभी भी जारी है और समूचे देश में बापूजी के शिष्यों को आज सड़क पर इसलिए उतरना पड़ रहा है क्योंकि समूची दुनिया को जागरूक करने वाले संत के लिए आज न्यायिक व प्रशासनिक महकमे में कोई भी जागरूक नजर नहीं आ रहा। ज्ञापन पर ज्ञापन सौंपे जा रहे हैं, रैलियों पर रैलियां भी की जा रही हैं, प्रेस वार्ताओं का भी आयोजन लगातार चलता जा रहा है। कुछ जगहों पर सकारात्मकता भी देखने को मिल रही है। कुछ समाचार पत्रों में, सोशल मीडिया में तो इस विशाल जनमानस की आवाजों को सुना गया, लेकिन मेन स्ट्रीम मीडिया जो पल पल की खबरें देने का वादा करता रहता है, वो इन हलचलों तक पहुंच भी नहीं पा रहा है। ताज्जुब की बात है, जिस संत ने सारी दुनिया को सम्मान से जीना सिखाया, अपने अधिकारों के साथ अपने कर्तव्यों का पालन करना सिखाया और सारे मानव समाज को जगाया, आज उन्हीं संत के प्रति वह समाज सोया पड़ा है।